दोस्तों जब भी मौसम बदलता है, जैसे सर्दी से गर्मी आ रही है, फिर गर्मी से सर्दी आ रही है, तो अक्सर देखा जाता है कि हमें खांसी नजले की काफ़ी शिकायत हो जाती है। ये नेचुरल सी चीज़ है, आप दवाई लेते हैं आराम हो जाता है, 2-3 दिन में आपको आराम हो ही जाता है। लेकिन कभी कभी क्या होता है कि केस ऐसा हो जाता है कि 15-15 दिन, महीने महीने भर खांसी रहती है, वो ठीक नहीं हो पाती है। आप दवाई भी खाते हैं, सिरप भी पीते हैं और परहेज भी करते हैं, लेकिन वो खांसी ठीक नहीं हो पाती है। अब आप समझ नहीं पाते हैं कि अब करना क्या है। आप बहुत सारी चीज़ें कर लेते हैं, लेकिन रिजल्ट आपको ना के बराबर मिलता है। तो घबराइए मत, मैं आज आपको एक ऐसी पीने की शीशी बता रहा हूँ, सिरप बता रहा हूँ, जो आपकी समस्या को ठीक करने का काम करेगी। मैं आपको एक साल्ट बता रहा हूँ, क्योंकि ब्रांड नेम नहीं बता रहा हूँ। ब्रांड नेम आप कोई सी भी कंपनी का ले सकते हैं, जो भी आप चाहें वो सिरप ले सकते हैं, लेकिन यहाँ पर साल्ट बताऊंगा तो आपको लेने में भी आसानी होगी। हो सकता है कि अगर मैं ब्रांड नेम बताऊं वो आपके एरिया में ना मिले, लेकिन जो साल्ट है वो आपको मिल जाएगा। तो इसमें 2 साल्ट है। पहला साल्ट है डेक्स्ट्रोमेथोर्फन हाइड्रोब्रोमाइड और दूसरा साल्ट है क्लोरफेनेरामाइन। अब 2 ब्रांड नेम आपको बता देता हूं जो खास हैं, जो आपको जल्दी से आसानी से मिल जाते हैं। तो जो पहला है वो है फेंसिडिल डीएक्स के नाम से आपको सिरप मिल जाता है, काफी फेमस है। दूसरा है रेक्सकोफ डीएक्स के नाम से आपको जो सिरप मिलता है। ये 2 सिरप बड़े फेमस है, आसानी से मिल जाते हैं। लेकिन अगर फिर भी ये सिरप आपको नहीं मिल पा रहे हैं तो मैंने साल्ट बता दिया है, डेक्स्ट्रोमेथोर्फन और आपको क्लोरफेनेरामाइन का जो कॉम्बिनेशन है वो आपको ले लेना है। ये कैसे काम करता है, क्या यूज है इसके, कितनी बार इसको लेना होता है, डोज यानी क्या है इसकी, क्या साइड इफेक्ट हो सकते हैं, कब तक इसे पीना होता है, वो सारी चीजें मैं इस वीडियो में कवर करूंगा। लेकिन वीडियो में अगर आप नए हैं, चैनल पर नए हैं, तो प्लीज वीडियो को लाइक करके, चैनल को सब्सक्राइब करके अपना प्यार जरूर दिखाएं। तो वीडियो में आगे बढ़ते हैं और जान लेते हैं कि ये क्या है। देखिए, इसमें 2 साल्ट हैं, डेक्स्ट्रोमेथोर्फन और एक है क्लोरफेनेरामाइन। जो डेक्स्ट्रोमेथोर्फन है वो कफ सप्रेसेंट के रूप में काम करता है, और जो क्लोरफेनेरामाइन है वो है एंटी एलर्जी क्लास की दवा। यानी आपको नाक बंद है या नाक चल रही है तो वहां पर ये अच्छा काम करती है। अब जान लेते हैं इससे किस प्रकार की खांसी में इस्तेमाल करते हैं। देखिए, आपको अगर सूखी खांसी है, खराश है, गले में दुखनसी है, आंखों से पानी आपको महसूस देता है। देखिए, जब आपको एलर्जी हो जाती है, ठंड लग जाती है, आंखों से पानी आने की भी शिकायत रहती है, आपको छींकें आ रही हैं, तो भी ये काफ़ी अच्छा काम करती है। खांसी के साथ साथ जो जुकाम या नजला एलर्जी है आपको, उसमें भी बहुत अच्छा काम करता है ये सिरप। अब जान लेते हैं इसकी डोज के बारे में। तो देखिए, खाना खाने के बाद ही आपको इसको लेना चाहिए। खाना खाने के 1 घंटे बाद आप इस सिरप को ले सकते हैं, सुबह में भी और शाम में भी। तो शुरुआत करते हैं बच्चों से। अगर आपकी उम्र 4 या 6 साल तक है तो आप इसको 3 से 4 ml जो सिरप है वो लेना होता है, सुबह और शाम। अगर आपकी उम्र 6 साल से 12 साल के बीच में है तो आपको इसे 5 से 7 ml लेना होता है, दिन में 2 बार, सुबह और शाम। और अगर आपकी उम्र 16 साल से ऊपर है तब आपको इसे 10 ml यानी 2 चम्मच लेनी होती है, सुबह शाम सुबह शाम। हालांकि अगर कंडीशन ज़्यादा खराब है तो आपको डॉक्टर सजेस्ट कर सकते हैं दिन में 3 बार भी आप इसको ले सकते हैं, सुबह, दोपहर, शाम आप इसको ले सकते हैं। पानी गुनगुना निवाया ही पीते रहें। जब भी आपको खांसी होती है तो सादा पानी या ठंडा पानी बिल्कुल इस्तेमाल ना करें। परहेज के ऊपर थोड़ा सा ध्यान दें, चिकनाई वाली चीज़ें ना खाएं, चावल वगैरह आप ना लें। ये चीज़ें आपकी खांसी को ठीक नहीं होने देती हैं। बहुत सी बारी क्या होता है, प्रदूषण जो होता है, पोल्यूशन जो होता है, वो भी आपकी खांसी को ठीक नहीं होने देता है। मान लिया आप धूल धुएं में रहते हैं, अब परहेज आप पूरा कर रहे हैं खाने पीने का, लेकिन धूल धुएं में रह रहे हैं तो भी आपको खांसी होने के चांस हो जाते हैं। आप बीड़ी सिगरेट पीते हैं तो परहेज तो आप पूरा चला रहे हैं, कोई दिक्कत नहीं, लेकिन बीड़ी सिगरेट जो पी रहे हैं, पान मसाला जो आप इस्तेमाल कर रहे हैं, जो पान खा रहे हैं, उस कंडीशन में भी आपको खांसी ठीक नहीं होती है। तो इन चीज़ों पर भी थोड़ा सा गौर करें और इस सिरप का इस्तेमाल करें, बेहतर रिजल्ट आपको मिलेंगे। अगर वीडियो से संबंधित कोई क्वेश्चन पूछना है तो आप मैसेज कर सकते हैं, वहां पर मैं आपके आंसर करने की पूरी कोशिश करता हूं। वीडियो पर नए हैं, चैनल पर नए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके, चैनल को सब्सक्राइब करके अपना प्यार और हमारा उत्साह जरूर बढ़ाएं। वीडियो में अंत तक बने रहने के लिए आपका धन्यवाद।